नमस्कार, पॉलिटिक्स फर्स्ट विद गिरिजा शंकर के इस खास एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। सर, इंदौर में तमाम विपक्षी दल एक मंच पर इकट्ठा हुए, इसे किस तरह से देखें? देखिए, ये विपक्षी दल जो एक जगह इकट्ठा हुए, वो विपक्षी दलों का प्रोग्राम नहीं था। वो शरद यादव ने एक प्रोग्राम रखा था, उसमें सारे लोग आए थे। शरद यादव को आपको याद होगा कि भी कुछ समय पहले जनता दल यूनाइटेड से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया था। ये विपक्षी एकता की कोशिश काफ़ी समय से चल रही है, लेकिन आप यदि देखें भारतीय राजनीति में तो विपक्षी एकता या विपक्षी महागठबंधन ऐसी कोई चीज़ होती नहीं है। एक बार केवल 77 को छोड़ दें, जब आपातकाल में सारे पॉलिटिकल पार्टी के लोग विक्टिमाइज हुए थे और उस कारण सब एक हो गए थे, उसके अलावा कोई ऐसी घटना आपको नज़र नहीं आएगी भारतीय राजनीति में जब विपक्षी दल एक होकर कहीं एक प्रभावी भूमिका चुनाव के लिहाज से वो बना पाए। विपक्षी दल का मतलब क्या है, विपक्षी एकता का मतलब क्या है? जो दल सरकार में है उसके खिलाफ खड़ा होना। ये तब प्रभावी होता है जब किसी एक दल की सरकार हो। केवल सरकार कांग्रेस पार्टी की है तो गैर कांग्रेसी तमाम एक साथ हो जाएंगे। यदि केवल बीजेपी की सरकार है तो गैर भाजपाई वो साथ हो सकते हैं। लेकिन अब गठबंधन का दौर नरेंद्र मोदी के आने के बाद तकनीकी रूप से समाप्त हो गया, लेकिन व्यवहारिक रूप में कायम है। नरेंद्र मोदी के साथ दूसरे और दल जिनको कि कायदे से विपक्ष में होना चाहते हैं या गैर भाजपाई होना चाहिए था, वो साथ में हैं। तो ऐसी स्थिति में विपक्षी गठबंधन जैसी कोई सूरत नज़र नहीं आती। बावजूद इसके वो तमाम दल जो सरकार से बाहर हैं वो कहीं न कहीं कोशिश करते हैं कि सरकार को चुनाव में एक मुकाबला करने के लिहाज से यदि सारे विपक्षी एक हो जाएं तो शायद कोई बात बन जाए। और इसी के चलते एक साझी विरासत के नाम से इन्होंने एक मंच बनाया है और जिसमें ये तमाम लोग आए और वहाँ जो सारी बातें हुई लगभग वही बातें हुई जो भाजपा के खिलाफ या नरेंद्र मोदी सरकार के खिलाफ जो होनी थी वो तमाम बातें हुई। लेकिन इसको विपक्षी गठबंधन या विपक्षी एकता के रूप में मैं नहीं देखता। इसका इंदौर में इस आयोजन का करना और क्या इससे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की सियासत में आने वाले समय में या चुनाव में कुछ आप समझते हैं कुछ फर्क पड़ेगा? इंदौर में उन्होंने क्यों किया ये वाकई मेरे समझ के बाहर है, क्योंकि इंदौर या मध्य प्रदेश विपक्षी एकता या विपक्षी गठबंधन के लिए कोई एक मजबूत जमीन तैयार करेगा या कोई ऐसा कोई पृष्ठभूमि यहाँ पर है, ऐसा कुछ नहीं है। बावजूद उसके मुझे लगता है कि जो शरद यादव को ये लगा होगा सुविधाजनक कहीं और शायद स्थानीय लोगों का कोई समर्थन रहा होगा तो उसके चलते वो हो गया। एक अच्छी बात जरूर कही जा सकती है कि बहुत सारे दल जिसमें लेफ्ट भी शामिल है और कांग्रेस भी है, कांग्रेस के साथ जुड़े हुए लोग भी हैं, जम्मू कश्मीर से लेकर दिल्ली और पटना और बाकी तमाम जो दल हैं राज्य हैं वहाँ के तमाम दल आए, लेकिन ये कोई बहुत अपनी प्रभावी भूमिका निभा छोड़ पाया होगा ऐसा नहीं लगता। आप देखिए कि उस पूरे आयोजन की कोई चर्चा बड़े स्तर पर मीडिया में भी नहीं हुई, राष्ट्रीय मीडिया ने तो उसे इग्नोर ही किया। उसकी वजह ये है कि मध्य प्रदेश के संदर्भ में यदि हम देखते हैं इसको तो ये जितने भी दल के नेता आए थे उनमें किसी भी दल का मध्य प्रदेश में कोई अस्तित्व नहीं है। यदि जम्मू कश्मीर के नेता यहाँ आए या जनता दल यू के नेता आए या समाजवादी पार्टी के नेता आए तो उनकी मध्य प्रदेश में कोई ज़मीन नहीं है। मध्य प्रदेश में यदि कोई गठबंधन बनता है या बनना चाहिए या बनने की संभावना है तो उसमें बहुजन समाज पार्टी को अलग रखकर कोई गठबंधन नहीं बन सकता जो चुनाव में बीजेपी को कहीं किसी तरह से चुनौती दे सके। यदि यहाँ पर कोई गठबंधन बन सकता है, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में लगभग एक ही स्थिति है, तो एक बड़ी पार्टी है बसपा, दूसरी बड़ी पार्टी है गोंडवाना। यदि गोंडवाना, बहुजन समाज पार्टी, कांग्रेस, इनका कोई गठबंधन बनता है तो ये समझ में आ सकता है कि आने वाले समय में ये बीजेपी को चुनौती देने के गंभीर मूड में है। लेकिन उस पूरे सम्मेलन में जो इंदौर में हुआ उसमें न तो बहुजन समाज पार्टी थी न गोंडवाना गणतंत्र पार्टी थी, तो इन दो पार्टी के बिना जो भी विपक्षी गठबंधन की कोशिश मध्य प्रदेश में होगी
तो वो मध्य प्रदेश के लिए कामयाब नहीं हो सकती। वैसे भी वो जो सम्मेलन हुआ इंदौर में, वो उसके निशाने पर मध्य प्रदेश नहीं था, वहाँ पर मोदी सरकार थी। तो एक राष्ट्रीय फलक पर जो तैयारी चल रही है विपक्षी गठबंधन की या विपक्षी एकता को बनाए रखने की, उसका एक आयोजन था। और उसका आयोजन भले ही इंदौर में हुआ हो, लेकिन मध्य प्रदेश की राजनीति से उसका कोई बहुत ताल्लुक नहीं है। शंकर जी, तो सियासत के ऐसे बड़े मूवमेंट्स की जानकारी लेने के लिए और असलियत जानने के लिए आप देखते रहिए पॉलिटिक्स फर्स्ट विद गिरिजा शंकर। लॉग ऑन करें indiafirst.online को। नमस्कार।